हाँ चलो हाँ चल सुनना वो वाला स्टैंड वाला करना एक बार तान जाऊँ मैं। थोड़ा सा नीचे कर दो बस 5 फीट एकदम ठीक बस राइट कर। हाँ अरे ते मत कूद रे भैया कर देखा था नीचे में पकड़ ली शर्ट से कमर है कमर पकड़ ली अयमन मत कर का हाथ हद भयंकर जबरदस्त फिजिकल है इटरा के स्ट्रॉन्गेस्ट। अब शुरू करा था इसका।